लेकिन मैं इस बुनवान को जरा मुख्तसर से अल्फाज में आलमी सतह से बात, क्योंकि हमारे नबी खातमुन नबियीन आलमी नबी है, कुल्ली नबी है। قل يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا, ختم نبوت کی مہر لگا کر ساری کائنات کے لیے نبی بن کے آئے ہیں, تو میں ایک عالمی سوچ کے تحت ایک جملہ نقل کرنا چاہوں گا کہ دنیا میں کچھ مذاہب وہ ہیں جن کا تعلق دنیاوی انسانوں سے ہے, ہندو مذہب ہے, بدھ مذہب ہے, ان کی تخلیق و اختراع انسانی سوچیں, اور کچھ مذاہب وہ ہیں کہ جن کا تعلق وہی سے ہے, آسمان کی طرف نسبت ہے کہ ہم وہی پر ایمان رکھتے ہیں. آسمانی چار بڑی کتابیں ہیں, تورات, زبور, انجیل, قرآن مجید. ان میں سے ظاہری طور پر زبور کے ماننے والے اس وقت دنیا میں ان کا وجود دکھائی نہیں دیتا, باقی تین کتابیں رہ جاتی ہیں, تورات, انجیل, قرآن مقدس. ان تینوں مذاہب کے تینوں کتابوں کی طرف نسبت کرنے والے لوگ سچائی کا دعویٰ بھی کرتے ہیں, اپنے آپ کا حق پر ہونے کا بھی دعویٰ کرتے ہیں, اور وحی کی طرف اہل کتاب کے انداز میں ان کی نسبت اللہ رب العالمین کی طرف ہے. قل یا اہل الکتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله. یہ اہل کتاب تین مذاہب کہلاتے ہیں. ان تینوں مذاہب میں اب ذرا ہم نے سوچنا ہے, باقی وہ تمام مذاہب فارغ ہو چکے کہ جن کی نسبت وحی کی طرف ہے ہی نہیں, وہ انسانی اختراع ہے, ان پہ ہم بحث اور اپنا وقت ضائع ہی نہیں کرنا چاہتے. ہم ان تین مذاہب پہ بات کریں گے. تورات کے ماننے والے ظاہری اس وقت دنیا میں یہودی, عیسائی کی انجیل کی طرف نسبت کرنے والے دنیا میں اس وقت عیسائی مذہب, قرآن مجید کی طرف نسبت کرنے والے اس وقت مسلمان. یہ تین مذاہب اس وقت دنیا میں بڑے مذاہب چل رہے ہیں. بڑی عجیب سی بات یہ ہے کہ ان تینوں مذاہب کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم آسمانی مذہب ہیں اور ہم ملت ابراہیمی پر ہیں. تینوں مذاہب کا کہ ہم ملت ابراہیمی پر ہیں. اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ان تینوں مذاہب میں سے ملت ابراہیمی پر کون سا مذہب ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس دنیا کا مرکز بنایا بیت اللہ, جس کی مثال آج دنیا میں اس سے بڑھ کر نہیں ملتی. اگر ابراہیم علیہ السلام کا بنایا ہوا مرکز یہود کے پاس ہے تو یہودی سچے, اگر ابراہیم علیہ السلام کا بنایا ہوا مرکز بیت اللہ خانہ کعبہ عیسائیت کے پاس ہے تو عیسائی سچے, اور اگر ابراہیم علیہ السلام کا بنایا ہوا مرکز خانہ کعبہ بیت اللہ مسلمانوں کے پاس ہے تو مسلمان سچے. قرآن مجید نے ایک جملہ کہا ہے, ما کان ابراہیم یہودی یوں ولا نصرانی یوں ولا کن کان حنیف مسلمہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے, وہ خالص مسلمان تھے, حنیف مسلمہ, سچے
सच्चे मुसलमान थे, वमा कान मिन अल मुशरिकीन, और शिर्क से भी उनका कोई ताल्लुक नहीं था। यहां पे आकर इब्राहिम अलैहि सलाम और इब्राहिम अलैहि सलाम की तमाम बाकियात, उनकी तरफ अगर आज भी सच्ची निस्बत है तो वो सिर्फ इस्लाम की है, मुसलमान की है। यहां पे आकर दूसरे दो मजहब भी फारिग हो गए, यहूदी भी और ईसाई भी। अब आगे पीछे सिर्फ एक हकानियत और सच्चाई पर पूरी कायनात में मजहब बच रहा है, और वो इस्लाम है, जो खत्मे नबुव्वत के सदके पूरी दुनिया का कुली और जामे और वाहिद सच्चा मजहब वो इस्लाम है। बरादरान इस्लाम, जो यहूदी मजहब है, ये दुनिया का सबसे बड़ा साजिशी मजहब है। वबाउ बिगज़ब मिन अल्लाह, अल्लाह का सबसे बड़ा गैज़ो गज़ब इस मजहब के लोगों पर है। क्यों? ज़ालिक बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाह, ये अल्लाह की आयतों के मुनकिर हैं, सच्चाई को तस्लीम नहीं करने वाले। वयक्तुलून नबीजीन, और इन्होंने नबियों को भी कत्ल किया, इन्होंने हर सच के खिलाफ साजिश की और हर सच की इन्होंने बगावत की। ये दुनिया का सबसे बड़ा साजिश करने वाला मजहब यहूदी मजहब है। मैं सन 1994 में कराची में पढ़ता था, हजरत शेख उल इस्लाम मौलाना तकी उस्मानी साहब, मौलाना नूर मोहम्मद हजारवी साहब, हम इकट्ठे ही थे सबक में, दौरा हदीस में। तो कभी कभी हम हजरत मौलाना मुफ्ती रशीद अहमद साहब, कराची में बड़ी शख्सियत गुजरी है, उनकी मजालिस में जाया करते थे, उनकी महफिलों में, मजलिसों में। तो हजरत अक्सर फरमाया करते थे कि मुझे एक ऐसा दिमाग चाहिए, ऐसी एक सोच चाहिए जो यहूदी साजिशों के ऊपर नजर रख सके और इन साजिशों को वो समझ सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब की सोच को अमली जामा मौलाना अबू लुबाबा शाह मंसूर की सूरत में अमली जामा पहनाया, और अबू लुबाबा शाह मंसूर, जो हजरत थोड़ा बहुत इन बातों से जोक और ताल्लुक रखते हैं, वो समझते हैं, उन्होंने आकर यहूदियत को ऐसा बेनकाब किया और उनकी साजिशों से ऐसे पर्दे चाक किए, कभी उनको पढ़े तो आपको आ समझ जाए दज्जाल कब कौन कहां इसमें यहूदियत की साजिशें। और बड़ी बड़ी उनकी तसानीफ हैं, ज़र्ब मोमिन में वो कालम लिखते रहे, मुख्तलिफ उनवानात से उनका मजमून शाया होता रहा और बड़ी दुनिया ने उनसे फैज पाया। वो जो यहूदियाना साजिशें थी उनका पहलू बाकायदा यहूदियों में बड़े बड़े दिमाग, बड़ी बड़ी सोचें रखकर वो रात दिन इस फिक्र में रहते हैं कि इस्लाम के खिलाफ क्या बगावत इख्तियार की जाए, इस्लाम के खिलाफ क्या हरबा इख्तियार किया जाए मुसलमानों को नाकाम करने के लिए, मुसलमानों में इफ्तिराक को इंतिशार पैदा करने के लिए, मुसलमानों की वहदत को तोड़ा जाए, इज्तिमाईयत को फोड़ा जाए। उनके बाकायदा दिमाग रात दिन इस पर काम कर रहे हैं, एनजीओज की शक्लों में और मुख्तलिफ रिफाई इदारों के नाम पर मुख्तलिफ अंदाज में। अब उनकी साजिशें जो हैं वो मुसलमानों में से कुछ लोग, कमजोर लोग या जिनके
समझते हैं कि दिल में इंतशार मौजूद है, तो ऐसे लोगों को वो भांपते हैं, देखते हैं, चुनते हैं और फिर उन लोगों को खरीदते हैं, उन पर पैसा लगाया जाता है, उनके पास वसाइल है, उनके पास मादियत है, वो ऐसे लोगों को चुनकर अपनी टाउटिंग के लिए मोहरा बनाकर मुसलमानों में इंतशार पैदा करने के लिए अफराद को भेज देते हैं। उसी साजिश का एक मोहरा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी भी था। आकर इसने दावा नबूवत किया। उमूमी तौर पर कुछ लोग, सादा मिजाज लोग, ये भी सोचते हैं कि एक बदबख्त ने नबूवत का दावा कर दिया है और अहले हक की इतनी बड़ी मशीनरी और अहले हक के इतना बड़ा जम्मे गफीर और अकाबिरी ने उम्मत उस बदबख्त के दिफा में चल पड़े। एक ही तो फर्द है, ये सोच की कमजोरी है। वो एक फर्द नहीं, वो सामने मोहरा एक है, उसकी पुष्प पर सारी दुनिया का कुफर और यहूदियत की साजिश बैठी है। हम कादियानी को इस माना में नहीं समझ सकते कि जी वो हमारे मोहल्लों में एक दो ही तो घर हैं, इनके खिलाफ इतनी मजबूत और इतनी मुनज्जम आवाज उठाने की जरूरत किया। इससे भी कई गुना ज्यादा हमें मुनज्जम आवाज उठाने की जरूरत पड़ेगी। और ये सामने मोरा है, ये सामने एक फर्द है, इस फर्द के पीछे पूरी दुनिया का कुफर जमा हुआ है। यहूद के वो बड़े बड़े साजिशी दिमाग इसके पीछे बैठे हुए हैं जो इसको मुसलमानों में इंतशार के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अब अगर ये कुछ तमहीदी बातें हमारे दिलो दिमाग में समझ में आ चुकी हैं तो अब हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। जब मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने नबूवत का दावा किया तो हालात कुछ यूं थे कि हिंदुस्तान में, अभी पाकिस्तान का वजूद नहीं था, हिंदुस्तान में अंग्रेज का तसल्लुत था, अंग्रेज बरसरे इख्तदार था, और मुसलमानों के अंदर एक तहरीक चल चुकी थी जदोजहद कि हमने एक इस्लामी खित्ता, एक ममलकत इस्लामिया लेनी है और उसमें हमने आजादाना अंदाज में अपने मजहब का प्रचार भी करना है और अपनी इबादत भी अदा करनी है। इसके लिए मुसलमानों में एक सोच तैयार हो चुकी थी और अंग्रेज के खिलाफ बगावत खड़ी हो चुकी थी। 1857 की जंग, शामिली का महाज और शाह वलीउल्लाह का खानदान, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी और इसी खानदान के अफराद शाह इस्माइल शहीद रहमहुल्ला दिल्ली से ये काफले लेकर मुसलमानों को जगाते हुए, बेदार करते हुए इस महाज पे गुजरते गुजरते हमारे मुल्क पाकिस्तान मुल्तान और इन इलाकों से होते हुए सवाबी, तख्तबाई और मानसेरा और जाकर बालाकोट की वादियों में शहीद हो गए। यह एक तसलसल था, अंग्रेज के खिलाफ एक खुली बगावत थी। आज जो भी जितना दावा करे कि पाकिस्तान के बनाने में, तामीर पाकिस्तान में हम शामिल थे, तामीर पाकिस्तान की बुनियाद सबसे पहले
शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी का वो फतवा था कि जिसमें कहा गया था कि अंग्रेज की फौज में भर्ती होना हराम है। उस वक्त जब देखा गया कि मुसलमान एक जदोजहद में लग चुके हैं और जो भी कोई तहरीक चलती है तो वो नशेबो फराज का शिकार होती रहती है। वो समंदर की लहरें और मौजे हैं, कभी डूबती हैं कभी चढ़ती हैं, लेकिन हमकिनार हमेशा के लिए वही होती है। आज बड़ी खुशी के साथ हम कह रहे हैं कि आज भी हम एक लहर से, बहुत बड़े तूफान से हमकिनार होकर, सुरखरू होकर आज हम बैठ चुके हैं। रमजान का महीना था, सन 1947 में भी हमने पाकिस्तान आजाद किया था और आज 2022 में भी हमने एक यहूदी साजिश से दोबारा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह आजाद कर दिया। इस पर आप अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कह सकते हैं। बरादरान इस्लाम, जब वो जदोजहद उस वक्त चली 1857 के महाज के बाद, तो उस वक्त अंग्रेज ने फिर अपने दिमाग जोड़े कि मुसलमानों का ये कामयाब होना और एक इस्लामी खित्ते की तरफ इनका आगे बढ़ना, इसको कैसे नाकाम बनाया जाए। तो सोच सोच कर वो इस नुक्ते पे पहुंचे कि ऐसा फर्क तैयार किया जाए, तवज्जो में भरपूर आपकी चाहूंगा, ऐसा फर्क तैयार किया जाए कि जो मुसलमानों में आकर उस नुक्ते पे बात करे जो मुसलमानों के अंदर सबसे हसास तरीन नुक्ता है। अगर अल्लाह की जात पे बात की जाए तो अल्लाह की जात को मानने वाले दावा यहूदियत भी है, दावा ईसाइयत भी है, दावा इस्लाम भी है, इस पर नुक्ता इंतिशार कदरे पैदा नहीं हो सकता। आकर वो दावा नबुवत है, यहां पे आकर मुसलमान मुंतशिर हो सकता है। लिहाजा इनमें एक ऐसा फर्द खड़ा किया जाए जो कहे कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मैं खुदा का नबी हूं। इस्लाम ने हमें पहले कह दिया है कि ऐसे दज्जालों को कभी तस्लीम ना करना, इन कज़ाबों पे कभी यकीन ना रखना। कल भी एक मजलिस में बात करते हुए जुमला मैंने नकल किया कि कोई दावा नबूवत करे, और इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का यह कौल कि कोई दावा नबूवत करे और कोई शख्स दलील पूछने के लिए चला जाए कि तू खुदा का नबी है या नहीं, उसकी बात को मानना तस्लीम करना ये बहुत बात की बातें हैं, सिर्फ इसका उठकर जाकर उससे दलील पूछना इसको इस्लाम से खारिज कर देता है। क्यों? जज्बात नहीं। क्यों? इसलिए कि अकीदा खत्म नबूवत इतना वाज़े और मुहकम और मजबूत अकीदा है, वाज़े अकीदा है कि इसमें शक करना इंसान को इस्लाम से खारिज कर देता है। और जो ये उठ के खड़ा हुआ और जाकर उस बदबख्त से दलील पूछ रहा है कि तू खुदा का नबी है या नहीं, इसका दलील पूछना अपने उस ईमानी जज्बे के अंदर शक पैदा कर रहा है और ये इस्लाम से खारिज हो चुका है। क्योंकि इस्लामी अकायद में कोई शक नहीं। रमजान का महीना है, आप कुरान सुन रहे होंगे, आपने सूरह फातिहा के बाद जब कुरान शुरू हुआ तो पहली आयत में जुमला ज़ालिकल किताब ला रैब फी, इस्लाम के किसी अकीदे में ईमानियात सारे बाद में बयान होंगे, अहकामात सारे बाद में बयान होंगे, पूरा दीन बाद में बयान होगा, शरीयत सारी बाद में नकल की जाएगी। पहले इंसान के ज़हन को साफ किया जाए कि जिस नजरिए और अकीदे और ईमान पर तू खड़ा है इसमें खबरदार शक को तरद्दुद ना करना, कजरवी ना लाना, यह कमजोर सोच का नाम नहीं,
मजबूती, पुख्तगी, जज़्म और अज़म का नाम है। इसलिए अपने आप को कमजोर ख्यालात की तरफ ना लेके जाना। तो उस वक्त अंग्रेज ने यह सोचा कि मुसलमानों में नबुव्वत पे आकर इंतिशार पैदा किया जाए। याद रखिए, आदियानी दूसरे दीगर ईसाई, यहूदी या दीगर मजाहिब की तरह इख्तिलाफ राय का मजहब नहीं है। आदियानी बुनियाद से साजिशों का टोला है और यह एक साजिश है, खुली इस्लाम के खिलाफ बगावत है। यह इख्तिलाफ राय नहीं कि वो फला राय का मालिक है, वो उस तरफ जा रहा है, उसकी सोच ही है। लिहाजा मजाहिब बहुत सारे होते हैं, उनमें भी इख्तिलाफ राय है, यह भी इख्तिलाफ राय का एक फर्द है। ऐसा नहीं, यह बुनियाद से इसकी सोच और बुनियाद ही साजिशों पे है। अब जब अंग्रेज ने यह साजिश खेली और उसके लिए एक मुंशी को खरीदा, यह मुंशी था, और इसको तैयार किया और इसके जहन में खूब इंतिशार था। इसने आकर मुसलमानों को वो तोड़ा, मुसलमानों के इतिहाद को वो बिखेरा। कल के लिए हम लोग कहते हैं इदारे हमारी बात न सुने। मेरा अक्सर नजरिया ये होता है कि हमारी बात सुने सारे और समझे। हम सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क और इस्लाम में उन इंतिशार पैदा करने वालों की निशानदेही कर रहे हैं। हम चाहते हैं हमारा मौका सुना जाए, हम चाहते हैं हमारी बात सुनी जाए, सारे इदारे हमारी बात सुने, खुल के सुने, समझने की कोशिश करें। हम इस मुल्क व मिल्लत, इनके वो गद्दारान और वो लोग जो मुल्क के खिलाफ भी बगावत कर रहे हैं और जो इस्लाम के खिलाफ भी बगावत कर रहे हैं, हम उनकी निशानदेही पे लगे हुए हैं। और हम कहते हैं उनकी साजिशों को समझो, उनसे बचो और उनको कंट्रोल करो। और ये किसी मुल्ला का कौल नहीं, ये एक मिस्टर का कौल है जिसको दुनिया बड़ी मोहब्बत और अकीदत की निगाहों से अलामा इकबाल के नाम से जानती है कि कादियानी मुल्क और मिल्लत दोनों के गद्दार हैं। ये किसी मौलवी का कौल नहीं कि हर बात को आप इस तरफ लाकर फेंकते चले जाएं कि आप ये कहें जी मौलवी ये कर रहे हैं। आमतौर पर मुआशरे में एक जुमला चलता है, ना समझ किस्म के लोग अपनी महफिलों में ये एक जुमला इस्तेमाल करते हैं, ये मौलवियों का तो काम ही काफिर बनाना है। मौला अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ने बड़ा प्यारा सा जुमला लिखा है कि मौलवी कभी किसी को काफिर नहीं बनाता, इंसान काफिर अपने कौल व फेल अमल से खुद बनता है, मौलवी तो सिर्फ निशानदेही करता है कि जो खत्म नबूवत का मुनकर है वो काफिर हो गया, अपने अमल से हो गया, खुद हो गया। मौलवी तो सिर्फ बता रहा है। किसी मौलवी ने नाउज़ु बिल्ला आज किसी को पकड़ कर जाकर कहा कि तू कादियानियत को इख्तियार कर ले, तू काफिर बन जा, तू कुरान का इनकार कर, तू अंबिया की तोहीन कर, तू असहाबे रसूल पे तान और तशनी कर, तू कुरान का मुनकर हो जा, किस मौलवी ने कहा? कोई मौलवी काफिर बनाता नहीं, मौलवी काफिर बताता है। इंसान काफिर अपने अमल से खुद बनता है। कादियानी खत्म नबूवत का इनकार करके कादियानी काफिर खुद बने, मौलवी ने तो सिर्फ निशानदेही की। और मैं बात की तरफ आ रहा हूं, मौलवियों ने तो सिर्फ निशानदेही की। मौलवी ने तो 53 की तहरीक चलाई, 10,000 की कुर्बानी दी। मौलवी ने तो 74 की तहरीक चलाई। बात की तरफ मैं आ रहा हूं, 74 की तारीख
बहुत बाद में चली है। अब उन साशों की तरफ आते हैं कि जब यह ममलकत खुदादाद हासिल की जाने लगी और इसके लिए जदोजहद कोशिशें उरूज पे हुई तो यही अंग्रेज का तैयार करदा टोला सरगर्म हो गया और हमारे कुछ अभी तक ना आकिबत अंदेश ब्यूरोक्रेसी और बड़े ओहदेदार जिनके इस मौजू पे रिसर्च नहीं है, इस मौजू पे मालूमात नहीं है, उन लोगों ने इनकी साजिशों को भांप न सका, समझ न सके और इनको भी दूसरे मजाहिब वालों की तरह अपने साथ साथ चलाया। और सबसे पहले नंबर पर सन 1947 में जब पाकिस्तान बना तो सबसे पहला वजीर खारजा जफरुल्ला को साथ रखा। सन 1947 के फौरन बाद 48 में गालिबन कायद आजम मोहम्मद अली जनाह इस दारे फानी से जा रहे हैं, वफात पा रहे हैं और उनके जनाजे में यह बदबख्त खड़ा होकर ऐलान करता है कि मैं जनाजा इसलिए नहीं पढ़ रहा कि या एक मुसलमान हुक्मरान